वेलकम बैक डियर स्टूडेंट। हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। जी स्टूडेंट, अपना तारुफ करवाएं। मेरा नाम राफिया आजम है और मैं एमएस ऑफिस की का कोर्स कर रही हूँ और ये मेरा फर्स्ट होमवर्क टेस्ट है। फर्स्ट टेस्ट है जी। आपसे राफिया एक क्वेश्चन भी किया जाएगा कि कीबोर्ड की कोई सी 3 एग्जाम की कीज़ के नाम बताएं। अल्फ़ाबेटिक कीज़, फंक्शन कीज़ और एरो कीज़। एरो कीज़। जी, लिखना स्टार्ट करें। सिक्सटी वन, वेरी गुड।